अब लास्ट हम लोग पढ़ेंगे प्लूरल फ्रिक्शन रब। अब हमने प्लूरा की फंक्शन पढ़ा था। प्लूरा होता है हमारे लंग्स का कवरिंग, जो चेस्ट वॉल और डायफ्राम के बीच में होता है। लंग्स और चेस्ट वॉल के बीच में और लंग्स और डायफ्राम के बीच में प्लूरा होता है, जो लंग्स की एक कवरिंग होती है। उसका मेन काम ही होता है कि ल्यूब्रिकेटेड सरफेस प्रोवाइड करे, ताकि कभी भी जब हम इंस्पिरेशन या एक्सपिरेशन में लंग्स हमारे मूव कर रहे हैं तो वो फ्रिक्शन लेस स्मूथ ल्यूब्रिकेटेड सरफेस प्रोवाइड करके इजीली लंग का मूवमेंट, एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन के वक्त स्मूथ मूवमेंट अलाउ करे। अब मान लीजिए इस प्लूरा में हो गया इन्फ्लेमेशन, जिसको हम बोलते हैं प्लूरिसी। तो ये आवाज कैसी आएगी? जैसे दो सरफेस के बीच में फ्रिक्शन है और वो रब कर रहे हैं। तो इंस्पिरेशन में और एक्सपिरेशन में तो ये जैसे आप अपने हाथ रब कर रहे हैं, ऐसी ही आवाज प्लूरल फ्रिक्शन रब में सुनाई देती है ऑस्कल्टेशन पे। ये क्योंकि डीप सीटेड आवाज नहीं है, सुपरफिशियली हो रही है, चेस्ट वॉल के जस्ट अंदर प्लूरा बैठा है और उसके इन्फ्लेमेशन की वजह से हो रही है, तो ये आवाज सुपरफिशियल सुनाई देती है। ये कंटिन्यूस होती है। इसको कंटिन्यूस के साथ ये भी याद रखना है कि ये इंस्पिरेशन प्लस एक्सपिरेशन दोनों में सुनाई देगा। खांस के ये आवाज ठीक नहीं होगी कभी, जैसे रोंकाई है वो खांस के कई बार ठीक हो जाता है। और ये कैसी आवाज होती है? जैसे रबिंग सरफेस की आवाज आती है। क्लिनिकल कंडीशन होता है प्लूरिसी।